15 अगस्त में आर्मी अपने ट्रक को लेकर हिमाचल जाते हैं वहाँ पे रक्षा करने के लिए, लेकिन अचानक से वहाँ बहुत सारे बर्फ़ गिरने से उन लोग के गाड़ी एक्सीडेंट हो जाता है और एक गड्ढे में, बर्फ़ के गड्ढे में गिर जाता है। लेकिन थोड़ी ही देर में कंगारू आते हैं। ये अचानक से बहुत ही गहरे बर्फ़ के अंदर चले जाते हैं। थोड़ी देर में कंगारू आके उस बर्फ़ को ट्रक को निकाल देते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश करने से एक ही ट्रक निकलती है और नहीं निकल पाती है। लेकिन फिर भी वो फिर और अपनी टीम को बुलाते हैं और दूसरे ट्रक को निकाल के उन लोग को जवान